हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आप लोगों के सामने लेकर आए हैं अस्थालीन सिरप, जो कि सिप्ला कंपनी की आती है। बहुत ही कम पैसे में आपको हर एक मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी। दोस्तों, अस्थालीन एक तरह से सांस नली को खोलने का काम करता है, जिससे सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं होती है। सांस लेने में दिक्कत आने लगती है क्योंकि सांस नली में ब्लॉक के चांसेस होने लगते हैं। यह बीमारी बड़े और बूढ़ों में ज़्यादा होता है, जो एजड हो जाते हैं, क्योंकि उनको अस्थमा जैसी दिक्कतें आने लगती हैं। दोस्तों, ये सिरप इन्हीं सारी प्रॉब्लम में इस्तेमाल की जाती हैं। ये सिरप खांसी में भी बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।